हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर एक साथ हैं अपनी नई वीडियो के साथ। और आज का ये जो मेरा वीडियो है वो थोड़ा ये जो सर्दी में वायरल चल रहा है अभी, बहुत ज़्यादा वायरल हो रखा है। और इस टाइम जो ये खांसी जुकाम बुखार हो जाता है, इसको रोकने के लिए और इसके लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी है जिसको लेते ही तुरंत आराम मिलेगा। और सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे कि प्रिकॉशन, फिर मेडिसिन, फिर उससे बाद जो वीकनेस रह जाती है उसे कैसे हल किया जाए, उसे कैसे सॉल्व किया जाए। क्योंकि बुखार और ये जुकाम खांसी के बाद एक शरीर में वीकनेस हो जाती है बहुत ज़्यादा, उससे बचने के तरीके और उसको ठीक करने के तरीके, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि, और इसको बेल आइकन को बजा दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं लाइव आता हूँ, क्योंकि मैं लाइव आता हूँ डेली, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तुरंत आप भी लाइव आ सकेंगे। और जो भी आपके क्वेश्चन है वो आप मुझसे लाइव आके भी पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ वो है कि खांसी जुकाम बुखार। जैसे कई लोगों को सिर्फ बुखार होता है, खांसी जुकाम नहीं होता है, या फिर खांसी जुकाम हो गया तो लेकिन बुखार नहीं, कईयों को तीनों हो रखा है। तो इसमें जो बेस्ट मेडिसिन है, वैसे तो ये इसमें सिंगल डोज काम करती है कि एक सिंगल डोज आपकी खांसी जुकाम बुखार एक ही डोज ठीक कर देगी, लेकिन उसके लिए आपको ट्रेंड होना पड़ेगा। एक होम्योपैथी डॉक्टर ही उसको दे पाएगा। ये हमारी एक्टिविटी बेस्ड होते हैं कि हमारी एक्टिविटी बढ़ रही है घट रही है, हमको ठंड लग रही है या फिर गर्मी लग रही है, कैसा हमारा मन कर रहा है। कुछ मैं कॉमन मेडिसिन बताऊंगा आपको जो आपको जल्दी आराम देगी। सबसे पहले अगर हम बात करें कि प्रिकॉशन क्या क्या है, तो प्रिकॉशन ये है कि आप अभी सर्दी का मौसम आ गया है तो प्लीज़ फुल स्लीव्स के कपड़े पहनिए, जैसे मैंने ले रखे हैं। और ठंड को ज़्यादा ईज़िली ना लें, हल्के में ना लें। मैंने देखा है कि आजकल जो लोग हैं कोई सिंगल अभी तक टी शर्ट पहन के जा रहे हैं और रात को फिर उनको बुखार हो जाता है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि भाई सर्दी की इज्जत करनी है और उसकी थोड़ी सी रेस्पेक्ट करें और अपना अच्छे से कपड़े पहन के रखें। और अपना मॉर्निंग में जैसे उठते हैं तो हमारा शरीर ना गर्म होता है, और उस टाइम जैसे हम हवा में जाते हैं तो तुरंत हमें ठंड लग जाती है। ये चीज़ ना करें। तो ये सब चीज़ें आपको होने वाली सर्दी से बचाएंगे। अब इसमें हम जो मेडिसिन डिस्कस करेंगे वो सबसे पहली मेडिसिन है इसमें ब्राइनिया हमारी जो मेडिसिन है उसमें गले में खराश और दर्द और खांसी, बोलने पे खांसी ज़्यादा होती है, एक हल्की सी यहाँ पर रफनेस रहती है गले में, इसकी वजह से हमें खांसी बार बार उठती रहती है और बोलने पे खांसी बढ़ जाती है। आप जैसे बात करेंगे तो वो खांसी ज़्यादा आएगी। तो ये बहुत ही पेक्युलर सिम्टम है ब्राइनिया का। ये ब्राइनिया आपको मतलब लेनी है, इसको 200 CS में सिंगल डोज एक ही बार लेनी है, बार बार रिपीट नहीं करना। इसके बाद में दूसरी मेडिसिन आती है रस्टॉक्स में आपको लगे उसके जो सिम्टम है, जैसा आपको सिम्टम लगे आप वो वाली मेडिसिन दे सकते हैं। मैं आपको 4-5 मेडिसिन बताऊंगा, उसमें से जो आपको बेहतरीन लगे, आपको जो पेशेंट को देखना है और उसको देखना है कि हाँ भी कौन सी मेडिसिन उसको आ रही है, मतलब सूट कर रही है, उसके सिम्टम उससे मिल रहे हैं, आप वो मेडिसिन दे दीजिए, तुरंत ठीक हो जाएगा। रस्टॉक्स में बहुत ही पेक्युलर सिम्टम है कि इसमें भी मतलब खांसी बहुत ज़्यादा रहती है, और इसमें जीभ जो है वो उसकी टिप, हमारी जीभ की टिप जो है वो बिल्कुल रेड होती है, बिल्कुल रेड टिप रहती है हमारी, और ठंड लग के बुखार आता है इसमें, चिलिंग फीवर होता है, और बॉडी में दर्द होगा जैसे किसी ने बहुत ज़्यादा मारा है मुझे, तो ऐसा दर्द होता है। और ज़्यादातर इसमें बुखार लॉन्ड्री वर्क के बाद आता है, मतलब अगर आपने जैसे कपड़े धोना हो, लॉन्ड्री वर्क कर लेते उसके बाद हमें जो फीवर आना स्टार्ट हो जाता है, तो इसमें रस्टॉक्स बहुत अच्छा काम करती है। इसके बाद जो तीसरी मेडिसिन वो आर्सेनिक एल्बम, ये भी आपको क्या कहते हैं कि 200 CS में यूज़ करनी है आर्सेनिक एल्बम।
और आर्सेनिक एल्बम में डलनेस आ जाती है, शरीर हमारा डल होता है और हमें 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 ठंड लगती है, थोड़ी एंजाइटी रहती है हेल्थ को लेके। और इसमें बहुत ही पेक्युलर सिम्टम बता रहा हूँ, जीभ हमारी जो है ये पूरी वाइट कोटिंग आ जाती है, इतनी मोटी मोटी लेयर वाइट दिखाई देगी जीभ आपको। तो बहुत ही, आप सिर्फ जीभ देखिए, अगर आपको लग रहा है कि अगर उसकी टिप रेड है तो रस्टॉक्स, वाइट है तो आर्सेनिक एल्बम, है ना। और वाइट, वैसे ब्रांडी में भी वाइट होती है, लेकिन आर्सेनिक की जो वाइट कोटिंग वो बहुत ज़्यादा रहती है। आप आर्सेनिक एल्बम दीजिए 200 पोटेंसी सिंगल डोज, तुरंत विदिन अ मिनट आराम आ जाएगा उसे। इसके बाद जो मेडिसिन है, अगर बुखार बहुत ज़्यादा है और बुखार बिल्कुल हीट निकल रही है शरीर में से, तो ये पुटोरियम परफ्यूरेटम तो 200 CS में देनी है और उससे तुरंत आराम आता है। आप 200 इसके सिंगल डोज देंगे, तुरंत बुखार उतर जाएगा उसका। और इसके बाद में और कौन सी मेडिसिन है, इसके बाद अगर आपको मदर टिंचर यूज़ करना है तो उसमें ऑसिमम सैंक्टम और उसके साथ में एज ए डायरेक्टा इंडिका, ये 2 मदर टिंचर हैं जो एंटीवायरल और एंटीसेप्टिक की तरह काम करते हैं। आप दोनों को मिला के 10-10 बूंद सुबह शाम पी सकते हैं, बहुत अच्छा इफेक्ट आता है, आपको बुखार उतर जाएगा बिल्कुल, खांसी जुकाम भी ठीक होगा इससे आपका। तो ये बेस्ट मेडिसिन है जो अभी जो ये क्या कहते हैं, आपका जो सर्दी जुकाम बुखार चल रहा है, तो ये मेडिसिन बहुत ही बेहतरीन काम करती है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे जो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखने को मिलती रहें। क्योंकि ये जो वीडियोस हैं वो सिर्फ नॉलेज पर्पज़ के लिए हैं। आपको अगर कोई मेडिसिन लें तो आप प्लीज़ अपने नियर बाय होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाएँ और उनसे सलाह लें और फिर जाके मेडिसिन लें। तो आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।